भाई कैसे रास्ता दे एम्बुलेंस के लिए, वहाँ खुद ही इतना जाम लगा हुआ था, पूरा का पूरा रोक के बैठे हुए थे सब। लेफ्ट साइड का पूरा बंद कर देते हैं लोग। लोगों को जगह देनी चाहिए कि मतलब किसी को अगर लेफ्ट मोड़ना है तो अपना उसके लिए पूरी जगह देनी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं करा जाता है। लोग खड़े हो जाएंगे उधर ही जाके और फिर डरेंगे कहीं रेड लाइट क्रॉस कर दिए तो कट ना जाए चालान। भाई जिसका खुल गया है सिग्नल उसको तो जाने दो ना, लेफ्ट वालों को उनका भी बंद कर देते हैं। यही सीन होता है। अब बताओ, अभी एम्बुलेंस वहाँ से निकल जाती है इमरजेंसी में, लेकिन रास्ता ही ब्लॉक करे हुए थे। ऐसा नहीं करना चाहिए भैया। लाइसेंस कौन दे देता है भाई ये लोगों को।